दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पहले कॉलम की कास्टिंग करें उसके बाद दीवार की चिनाई करें या पहले दीवार की चिनाई करें उसके बाद कॉलम की कास्टिंग करें। दोस्तों ये दोनों ही कंडीशन हमें साइट पर देखने को मिलती है। कौन सा तरीका सिविल इंजीनियरिंग के अकॉर्डिंग सही है, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा आम लोगों में कंफ्यूजन रहता है कि अगर हम पहले कॉलम की कास्टिंग करेंगे उसके बाद दीवार की चिनाई करेंगे तो कॉलम और दीवार के बीच जो है बाउंड नहीं बन पाएगा और इन दोनों के बीच क्रैक्स आ जाएगी, जो देखने को भी मिलता है और क्रैक्स वाकई में आती हैं। तो क्या होता है कि पहले दीवार की चिनाई कर देते हैं उसके बाद कॉलम की कास्टिंग कर देते हैं, जिससे कि उनके बीच बाउंड हो जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उनको इसके पीछे का टेक्निकल रीजन नहीं पता होता है कि क्या टेक्निकल रीजन है और इन दोनों में कौन सा तरीका सिविल इंजीनियरिंग के अकॉर्डिंग सही है। तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा देखते रहें। आज की इस वीडियो में हम अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे कि कौन सा मेथड सही है। इससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसको समझने के लिए आपको पहले एक बात समझनी होगी। हमारा जो स्ट्रक्चर होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक होता है दोस्तों लोड बियरिंग स्ट्रक्चर और एक होता है फ्रेम्ड स्ट्रक्चर। दोस्तों लोड बियरिंग स्ट्रक्चर कौन सा स्ट्रक्चर होता है? दोस्तों लोड बियरिंग स्ट्रक्चर वे स्ट्रक्चर होते हैं जिसमें दीवारें होती हैं, कॉलम नहीं होता है। बिल्डिंग का पूरा लोड दीवारें ही बियर करती हैं, दीवारें ही सहन करती हैं। जबकि दोस्तों फ्रेम्ड स्ट्रक्चर में पूरा बिल्डिंग का लोड कॉलम और बीम लेते हैं, दीवारें केवल पार्टीशन करने के लिए की जाती है, दीवारों पर लोड नहीं आता है। तो दोस्तों हम अगर घर में कॉलम और बीम डालकर घर बना रहे हैं तो समझ लीजिए दोस्तों वो आपका फ्रेम्ड स्ट्रक्चर है, उसमें दीवारों पर लोड नहीं आएगा। कॉलम से होता हुआ लोड प्लिंथ को ट्रांसफर कर दिया जाएगा और प्लिंथ से फाउंडेशन को ट्रांसफर कर दिया जाएगा, दीवारों पर लोड नहीं आएगा दोस्तों अगर हम घर में कॉलम दे रहे हैं। तो अब दोस्तों बात आती है कि हम कॉलम और दीवार के बीच जॉइंट क्यों नहीं दें। दोस्तों क्योंकि लोड कॉलम से होता हुआ फाउंडेशन को ट्रांसफर होता है। अगर हम कॉलम और दीवार के बीच जॉइंट दे देंगे तो जो कॉलम है वो लोड को सही तरीके से ट्रांसफर नहीं करेगा। कॉलम लोड जो है दीवार को भी ट्रांसफर करेगा, जिसकी वजह से दीवारों में क्रैक्स डेवलप हो जाएंगी। एरियल टेढ़ी आड़ी टेढ़ी क्रैक्स दीवार में आ जाएगी क्योंकि कॉलम से होता हुआ लोड दीवारों में जाएगा। तो इसलिए सिविल इंजीनियरिंग के अकॉर्डिंग कभी भी कॉलम और दीवार के बीच जॉइंट नहीं देना चाहिए। अब आप कहेंगे कि कॉलम और बीम के बीच क्रैक्स आती है, तो दोस्तों उसका भी एक उपाय है। कॉलम और दीवार के बीच की जो क्रैक्स आती हैं उसको रोकने के लिए इस्तेमाल की जाती है दोस्तों मुर्गा जाली। जब प्लास्टर किया जाता है तो प्लास्टर करने से पहले कॉलम और दीवार के बीच मुर्गा जाली लगाई जाती है और फिर इसके ऊपर प्लास्टर किया जाता है, तब कॉलम और बीम के बीच क्रैक्स नहीं आती है इस जाली की वजह से। तो दोस्तों हमेशा ध्यान रखना है जब भी हम घर बनाएं तो हमें पहले कॉलम की कास्टिंग करानी है, उसके बाद दीवार की चिनाई करानी है अगर हम फ्रेम्ड स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो। अगर फ्रेम्ड स्ट्रक्चर नहीं है तो इस बात का प्रश्न ही नहीं उठता। तो कभी भी भूल कर दीवार की चिनाई पहले ना करें और बाद में कॉलम की कास्टिंग ना करें, क्योंकि इससे कॉलम की स्ट्रेंथ आएगी ही नहीं। अगर हम पहले दीवार की चिनाई कर देंगे तो दोस्तों कॉलम अपनी स्ट्रेंथ पकड़ ही नहीं पाएगा। जबकि ठेकेदार लोग अपना फायदा करने के लिए ऐसा करते हैं क्योंकि उनकी शटरिंग का खर्चा बचता है। अगर हम पहले दीवार की चिनाई कर देंगे बाद में कॉलम की कास्टिंग करेंगे तो दोस्तों जब हम कॉलम की कास्टिंग करेंगे तो कॉलम यूनिफॉर्म मतलब कॉलम की फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी, कॉलम टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा और उसका जो मटेरियल होता है, पानी वगैरह होता है जो सीमेंट से मिला हुआ होता है, वो दीवार उसको एब्जॉर्ब कर लेती है, तो कॉलम अपनी स्ट्रेंथ ले ही नहीं पाता है। ठीक है दोस्तों, तो हमेशा इस बात का ध्यान रखना है, पहले कॉलम की कास्टिंग होगी उसके बाद दीवार की चिनाई करनी है। उम्मीद करता हूँ
आपको बात अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।